ਇਹ ਬੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਪਾਣੀ ਵਾਲਾ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿਲੀਵਰੀ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੀ ਲੱਗ ਵੈ ਸੀ। ਇਹ ਪੀਟਰ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਪੀਟਰ ਦਾ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਇਹ ਹੁਣ ਬੜੇ ਸੈਂਸੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਸ ਇਹ ਹੁਣ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਲੱਗੀ ਵਾਸਤੇ ਬਾਚਵਾਨ ਭਾਈਆ ਬਾਚਵਾਨ ਦੂਜੋ ਜਿਹੜਾ ਮੋੜ ਛੇਕ ਕੇ ਲੈ ਆਉਣਾ। ਇਹ ਬਿਸਮਿल्लाह पढ़ के आस्ता आस्ता वंजन दे ना। ये रोट गए वाह हूं निकला सी जो ऊपर वाते साड़े खलारे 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 चल हूं आस्ता आस्ता लै खलारे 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 तैसे ना। चल बिस्मिल्लाह पढ़ के आस्ता आस्ता वंजन दे वंजन दे जान दे। हूं ट्रैक्टर चल हूं आस्ता आस्ता जान दे। बिस्मिल्लाह चल हूं आस्ता आस्ता जान दे। ये साड़ा फाउंडेशन बदतमीजी कर रहा, निकल नहीं रहा। ये हुण नवीं सैंस ला रहा जी। वेखा जट साड़ा आदा हुण निकला सी। देखो फिलहाल तो यह फाउंडेशन है जिहड़ा चंगा हैवी फाउंडेशन है इस पीटर वास्ते। बदतमीजी कर रहा, लेकिन साड़ा जट ही बड़ा कबड़ील जाए। इस आखे दी मैं सारी बदतमीजियां ठीक कर लै सा। देखो अल्लाह वारे से क्या होंदा जी। चलो जी बिस्मिल्लाह पढ़ो। इस तो ज्यादा होना मुश्किल ही है, लेकिन पायलट ही जिद की थी खला। मैं बच्चा कहता मन रगड़ी बन जाए। ऊपर आ गई उठे पास से आदमी जी हिम्मत मरदम मदद खुदा लगे खले। लेकिन फिलहाल तुसी वेखो ट्रैक्टर ते ए पिछे फाउंडेशन जिहड़ा है पिया बड़ा बदतमीज जिहा फाउंडेशन है। लेकिन ड्राइवर ही बड़ा बदतमीज है। तो मैं इन्हू पढ़ के छोड़ना। हुण वेखो अल्लाह कामयाबियां दे, साड़ियां दुआवां नाल हैं जी। लगा होया हुण अल्लाह खैर करे इंशाअल्लाह ताला। इस नूं वेख कितनी देर च कढ लैंदा ते हुण निकल नहीं गया मलक जी। वाह गल होई ना हुण क्योंकि उसनूं सही सिमत नाल छिक्या गया। ट्रैक्टर इसनूं बड़ा आसानी नाल छिक लिया। यही ना पहले आख्या कि भाई ट्रैक्टर नूं सही सिमत दे विच लैसो ते इंशाअल्लाह ताला वो इसनूं कढ लैसी। और अखीरी उन्हां कढ लिया उसनूं। इसमें तल्ला होर लै मैंने ने। हाँ ये जो फेर ना था ये ना छिकी ना चलो बात करा चलो ठीक। जनाब थोड़ी जी मेहनत तो बाद अगला फाउंडेशन ट्राली च छिक लिया बाहर। अपने दोस्त बड़ी बदतमीजी की है कि भाई मैं जिदबाजी करके कोई ना निकल सा। लेकिन सियाने आदे ना भाई खोता दा के काम है बेड़ी ना चढ़े। इन यार फाउंडेशन दा के काम आए कि उत्थों जनाब बाहर ना निकले। अगे उसनू डांगा नाल छिक के बाहर वगाया। बस थोड़ी टेक्निक होंगी है कि सही लग गई तो काम आसान हो जाता है। अगर टेक्निक थोड़ी गलत लग गई तो काम ज़रा मुश्किल हो जाता।
लेकिन काम होने वास्ते होंगे हल होने वास्ते होंगे ऐसा कोई काम नहीं जिदा कोई हल ना हो साइया हल कढ़िया तो उसनों बाहर कढ़ लिया हूँ जाके देखते हैं बगाया तो साढ़े यार चैनल लाइक किया कर सबसक्राइब किया कर हमेशा रिक्वेस्ट करेंदी है मेहरबानी करो अल्लाह पाक खुश रखने अल्लाह